हाय न्यू पेरेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। आज हम डिस्कस करेंगे टॉपिक हिकअप्स। हिकअप्स क्या है, क्यों होता है और उसका सल्यूशन क्या है। दोस्तों, हिकअप्स मतलब होता है हिचकियाँ लेना। न्यूबॉर्न बेबीज हिकअप्स लेना बहुत कॉमन है। हिचकियाँ लेना बहुत आम बात होती है न्यूबॉर्न बेबीज में। तो हिचकियाँ क्यों लेते हैं न्यूबॉर्न? हिचकियाँ लेने के दोस्तों दो वजह होती हैं। एक है कि बच्चा भूखा है और दूसरा है कि बच्चे ने ओवर फीडिंग कर ली है। जब बच्चा फीडिंग लेता है, बच्चा फीडिंग के साथ साथ बहुत सारा एयर भी बच्चा स्वेलो कर लेता है। इस वजह से हिचकियाँ आती हैं। तो हिचकियाँ बहुत कॉमन चीज़ है। तो हिचकियाँ अगर हो रही है तो क्या करना चाहिए? सबसे पहले आपको चेक करना चाहिए कि बच्चा भूखा तो नहीं है। तो आप बच्चे को फीडिंग करवा के देखें। अगर बच्चा भूखा है तो बच्चा फीडिंग ले लेगा। अगर बच्चा भूखा नहीं है, बच्चे ने ओवर फीडिंग करनी है, तो बच्चा फीडिंग लेगा नहीं, बच्चा इनकार देगा। तो उस चीज़ में आपको करना ये है कि बच्चे को उठाकर आपको बर्फ करवाना है। बर्फ जैसे हम डाल के कांधे पे डाल के जैसे बच्चे को बर्फ करवाते हैं, वैसे नॉर्मल प्रोसेस में बर्फ करवाना है। तो 5 से 10 मिनट तक आप बच्चे को अपने कांधे पर डालकर उसे हल्के से सहलाते रहें, तो बच्चे की हिचकियाँ रुक जाएंगी। कभी कभार होता है कि ऐसे करने के बावजूद भी हिचकियाँ नहीं रुकती हैं। तो पहले आप जैसे आपने चेक कर लिया, बच्चा भूखा नहीं है, बच्चे ने ओवर फीडिंग कर ली है, लेकिन हिचकियाँ रुक नहीं रही हैं, तो आप बच्चे को सहलाते रहें 5 से 10 मिनट बाद। फिर 5 से 10 मिनट बाद फिर वापस उसे फीडिंग देने की कोशिश करें। जब आप करवा रहे हो तो बच्चे की फीडिंग इंक्लाइन पोजीशन में करवाएं। पोजीशन के ऐसा है कि चाहे आप ब्रेस्ट फीड करवाएं या आप फार्मूला फीड करवाएं, जो भी फीडिंग करवा रहे हो, तो थोड़ा बहुत बच्चे का पोजीशन जो है इंक्लाइन पोजीशन में रख के करवाएं, ताकि बच्चे की हिचकियाँ आराम से रुक जाएं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इसके अलावा भी आपको कुछ डाउट्स हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें, ताकि मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ उसका सल्यूशन आपको दे पाऊँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।